Hello and welcome. Welcome to the third learning session of chapter number 5 of Science 1, which is heat. So far in this chapter, these are the topics we have covered so far. First, we looked at latent heat. It is the heat which is either absorbed by a substance or given off or released by a substance when they are changing states, solid to liquid or liquid to gas, or the other way around, gas to liquid and liquid to solid. Then we had seen specific latent heat. What is specific latent heat? Whenever you add the word specific before latent heat, it means for unit mass. Unit matlab ek. So, ek kg ke liye ho sakta hai ya fir ek gram ke liye ho sakta hai. So, specific latent heat is for unit mass. Then we had looked at latent heat of fusion. Latent heat of fusion is for materials when they change state between solid and liquid. And latent heat of vaporization is for when materials change states between liquid and gas. We had looked at temperature versus time graph and how do we explain that. In the last learning session, we had looked at regelation and we had looked at anomalous behavior of water. What is regelation? Whenever pressure is applied on ice, ice converts into liquid, and whenever the pressure is released, that liquid again converts to ice. That is called as regelation. Notice anomalous behavior of water. Between the temperature range of 0 to 4 degree Celsius, the water's behavior is not normal. So we call it as anomalous behavior of water. Okay. These are the topics we'll cover today. First, we'll look at a few question and answers based on regelation. Then we'll look at anomalous behavior of water through Hope's apparatus. Okay. And we're going to concentrate on Hope's apparatus a lot in today's learning session. And finally, at the end, we'll see some question and answers based on anomalous behavior of water. This will be your learning objectives for today. Students will be able to explain anomalous behavior of water using Hope's apparatus. So Hope's apparatus ekdam theek se aur acche se samajh jana chahiye before the end of the learning session. And you should be able to recall all the question and answers that we are discussing in today's learning session. So these are the first set of questions. They are use your brain power type of questions given on page number 64. And they are mostly based on regelation. Okay. So some of them you all might already know. So what I'm going to do is I'm going to wait for 5 seconds for you to pause the video and at least read the questions and think of the answer. You need not write it down in your notebooks, but at least pause the video and read the questions and think what answers can you come up with. Okay. I'll wait for 5 seconds. Okay, 5 seconds are up. I hope you paused the video and were at least able to read the questions and figure out what could be the answer for those questions. Okay. So the first question is, in regelation experiment, the wire moves through ice slab. However, ice slab does not break. Why? So we have an experiment we had seen in the last learning session, right? Wo jo wire hota hai, wo ice slabs ke through chala jata hai, pass ho jata hai, but uske baad, pura pass hone ke baad, wo do tukde nahi hote, uska ek hi tukda rehta hai, right? To break kyun nahi hota? Uska answer dena. So you'll have to explain the entire process. Pura ka pura process tumhe explain karna padega regelation ka. Kaise regelation waha pe us experiment mein apply hota hai. And what are the steps through which that experiment is undertaken. Okay. So this is the answer to that question. First, when the wire with weights attached to its two ends is placed on the ice slab, its weight acts along very small area of contact between the wire and ice. So if you remember, हमने जो वीडियो देखा था रीजलेशन के ऊपर, उसमें वो बोलता है कि मैं गिटार का सबसे पतला स्ट्रिंग यूज कर रहा हूँ. Why does he say कि गिटार का सबसे पतला स्ट्रिंग यूज करो? क्योंकि जितना पतला स्ट्रिंग यूज करेंगे ना, उतने छोटे एरिया पे वो वेट पड़ेगा. ओके, सो द स्मॉलर द एरिया ऑन विच द वेट एक्ट्स, द बेटर इट विल बी. ओके, सो वेन द वायर with weights attached to its end is placed on the ice slab, जो वायर को ice slab के ऊपर रखते हैं, तो जिस एरिया पे वेट आ रहा है वो बहुत छोटा एरिया होता है. ओके, स्मॉल एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट बिटवीन वायर एंड द आइस, क्योंकि वायर बहुत पतला है. एज अ रिजल्ट प्रेशर गेट्स अप्लाइड ऑन दैट पार्ट ऑफ आइस स्लैब. तो जितना कम एरिया होगा, जितना कम एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट होगा, उतना ज्यादा प्रेशर होगा. ओके, सो प्रेशर अप्लाई हो जाता है उस पार्ट पे जहां पे वायर स्लैब के ऊपर है. दिस लोअर्स द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस बिलो 0 डिग्री सेल्सियस एंड आइस इज कन्वर्टेड इनटू वाटर. तो अगर टेम्परेचर 0 डिग्री से कम होगा, फिर भी मेल्ट होना शुरू हो जाएगा. जनरली मेल्ट कभी होता है आइस? इट मेल्ट्स एट 0 डिग्री सेल्सियस, बट बिकॉज ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ प्रेशर उसका मेल्टिंग पॉइंट 0 से कम हो जाता है.
जीरो डिग्री सेल्सियस से पहले ही वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा और वो आइस वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा. द वायर कट्स थ्रू वाटर एंड शिफ्ट डाउनवर्ड. अगर पानी पानी में कन्वर्ट हो गया उस एरिया का आइस, देन वायर कैन इजीली मूव थ्रू, राइट. सो वायर कट करेगा वाटर को, नीचे शिफ्ट हो जाएगा. As the wire displaces, pressure applied by wire on this ice slab vanishes. Okay, जैसे वायर नीचे आ गया तो ऊपर वाले आइस में जो प्रेशर लगा था वो चला गया. And its melting point restores to 0 degree Celsius. तो उसका melting point वापस 0 degree Celsius हो जाता है. पहले समझो -5 degree Celsius हो गया था, तो वापस 0 degree Celsius हो जाएगा जैसे ही प्रेशर निकल गया. Okay, hence it causes freezing of ice. तो क्योंकि वापस 0 degree Celsius हो गया freezing point या फिर melting point, तो वापस वो जो आइस है जो पानी में कन्वर्ट हो चुका था वापस आइस बन जाएगा. ओके, इन दिस मैनर ड्यू टू रीजेलेशन वायर मूव्स थ्रू द आइस स्लैब कंप्लीटली विदाउट ब्रेकिंग इट. इसके वजह से वो जो वायर है पूरा पास हो जाएगा आइस स्लैब में से बिना उसको ब्रेक किए. जैसे ही थोड़ा सा नीचे आ रहा है तो ऊपर का वापस आइस बन रहा है, और थोड़ा नीचे आ रहा है ऊपर का वापस आइस बन रहा है, ऐसे होते जाता है. ओके, दैट वॉज योर आंसर. आई एम श्योर ऑल ऑफ यूर न्यू द आंसर इफ यू हैव वॉच द प्रीवियस लर्निंग सेशन वेरी वेल. If you all have understood the previous learning session very well, but you should be able to express your thoughts, you should be able to articulate your thoughts, and you should be able to write your answer in a very systematic and explain whatever you know in a simple language. Okay, so isko aise point wise tumhe answer likhna tha. Next, is there any relationship of latent heat with regeneration? Okay, latent heat or regeneration ke beech mein koi relation hai ki nahi? Latent heat required to melt layer of ice is provided by metal wire. Okay, so although metal wire की वजह से और उसके pressure की वजह से ice का जो melting point है वो कम हो चुका है, but even at that lower melting point it needs some latent heat. Only when it gets some latent heat that ice is going to be converted into water, right? वो latent heat कहाँ से मिलने वाला है? It is going to be provided by the metal wire. Okay, and heat given off on refreezing of ice is conducted through the wire. जब वो प्रेशर निकल जाएगा, प्रेशर निकलने के बाद वो वाटर जो है वापस आइस में कन्वर्ट हो जाएगा, और जब वाटर वापस आइस में कन्वर्ट होता है तो जो लेटेंट हीट एब्जॉर्ब किया था वो वापस रिलीज हो जाएगा. सो जो लेटेंट हीट वापस रिलीज हुआ वो किससे पास होगा? वो मेटल वायर के थ्रू पास हो जाएगा. सो यहाँ पे लिखा है इट इज कंडक्टेड थ्रू द वायर. सो दैट्स द रिलेशनशिप बिटवीन लेटेंट हीट एंड रीजेनरेशन. ओके, नेक्स्ट, यू नो दैट एज वी गो हायर देन सी लेवल the boiling point of water decreases. In your previous grades tumne wo give reason padha hoga, right? And when you go on a hill station the rice cooks at a it takes longer for the rice to be cooked, right? ye tumne give reason padha hoga previous grades mein. to aisa kyu hota hai? because tum log ka jaisi height increase hota hai to pressure decrease ho jata hai, right? and because the pressure is decreasing boiling point of water will also decrease. okay, so what would be the effect on melting point of solid? so boiling point पे क्या इफेक्ट है हमें पता चल गया, right? water का जो boiling point है वो कम होने वाला as you go higher. what will be the effect on melting point of solid? solid के melting point पे क्या इफेक्ट होने वाला है? so here is the answer. when with increased height from sea level that is high altitudes atmospheric pressure decreases, right? जैसे तुम अपना height तो तुम जिस level पे हो उसका वो लेवल अगर इंक्रीज हो गया, अगर तुम ज्यादा हाइट पे चले गए हाई एल्टीट्यूड पे चले गए तो एटमॉस्फेयर का जो प्रेशर है वो कम होने वाला है. ओके, फॉर सॉलिड्स दैट एक्सपैंड ऑन सॉलिडिफाइंग मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीजेस. ओके, सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ सॉलिड्स. एक टाइप का सॉलिड है जो सॉलिड लिक्विड से सॉलिड बनने के बाद एक्सपैंड करता है, और दूसरे टाइप का सॉलिड क्या है जो लिक्विड से सॉलिड बनने के बाद उसका वॉल्यूम कम हो जाता है. ओके, कॉन्ट्रैक्ट करता है. वॉल्यूम कम होना यानी कॉन्ट्रैक्ट होना, वॉल्यूम इंक्रीज होना यानी एक्सपैंड होना. सो दो टाइप के सॉलिड्स है. सो द फर्स्ट टाइप जो है सॉलिड्स दैट एक्सपैंड ऑन सॉलिडिफाइंग. फॉर एग्जांपल आइस, लिक्विड से जब आइस बनता है तो उसका वॉल्यूम इंक्रीज होता है, वो एक्सपैंड हो जाता है. तो उस केस में जैसे ही तुम हाइट बढ़ा दोगे मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज होने वाला है. ओके, ज्यादा टेम्परेचर पे मेल्ट होने वाला है. एंड दूसरे टाइप के सॉलिड्स, सॉलिड्स दैट कॉन्ट्रैक्ट ऑन सॉलिडिफाइंग. लिक्विड से सॉलिड बनते समय सॉलिड्स का वॉल्यूम कम हो जाएगा. ओके, इट इज गोइंग टू कॉन्ट्रैक्ट. दूसरे टाइप के सॉलिड्स में लो प्रेशर एट हाई एल्टीट्यूड कॉजेज मेल्टिंग पॉइंट टू लोअर. उनके केस में अगर तुम हाइट बढ़ा दोगे तो मेल्टिंग पॉइंट कम हो जाएगा, लोअर टेम्परेचर पे मेल्ट होना शुरू हो जाएगा. ओके, सो इट्स अ वेरी स्मॉल थिंग बट इट कुड बी आस्क्ड इन ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ
objective type questions in your exams. Okay, so make sure you're remembering these two points. Okay, so we are done with those questions based on regeneration. Now let us move on to anomalous behavior of water. We had looked at anomalous behavior of water in the last learning session as well, right? So normal behavior kya hai kisi bhi substance ka? As you increase the temperature, volume will increase, right? Normally jaise temperature increase hota to volume bhi increase ho jata. But water ke case mein 0 se 4 degree celsius mein jab tum temperature increase kar rahe ho to volume increase hona chahiye, right? But iske case mein decrease ho jata. You can see through this graph, temperature 0 se 4 degree chala gaya to volume increase hona chahiye, upar jana chahiye, but upar jane ke bajaye wo niche aa raha hai, right? Yahan pe y axis pe volume diya, so volume decrease hota hai increase hone ke bajaye. And 4 degree celsius ke baad mein normally jaise baki substances behave karte hai waisi behave karta hai. Jaise temperature aur badhao to uska volume bhi increase hota hai, but 0 se 4 degree celsius ke beech mein बिहेवियर जो है वो नॉर्मल नहीं है. ओके, एंड वन मोर थिंग यू नीड टू रिमेम्बर ऑलवेज इज 4 डिग्री सेल्सियस पे मैक्सिमम डेंसिटी होती है वाटर की. ओके, बिकॉज इस 4 डिग्री सेल्सियस पे वॉल्यूम मिनिमम है, वॉल्यूम मिनिमम है यानी डेंसिटी मैक्सिमम होगा. जितना कम वॉल्यूम, जितना कम वॉल्यूम, जितना कम साइज, उतना ज्यादा डेंसिटी होगा. ओके, सो यू ऑल्सो नीड टू रिमेम्बर की 4 डिग्री सेल्सियस पे वॉटर का डेंसिटी मैक्सिमम होता है. इट अगेन कुड बी आस्क्ड इन an objective type of question, and it will also be needed in our questions that we'll discuss after understanding anomalous behavior of water. Okay, so that was a quick revision of anomalous behavior of water. Now what we want to do is we want to study anomalous behavior of water using Hope's apparatus. Okay, so for that I'll have to go to the board, so let's see each other near the board. Okay, so this is our Hope's apparatus, and using Hope's apparatus we are going to draw this graph, and looking at this graph we are going to try and understand anomalous behavior of water even better. Okay, so let me first explain all the important components of Hope's apparatus. Okay, so the first thing to notice is there's a central cylinder. Okay, and inside that central cylinder you have water at room temperature. Okay, yahan pe pani tumne dala hai jo room temperature pe, that's the first component of Hope's apparatus. The second component is the bowl. Okay, at the center of the cylinder you are putting a bowl, and inside that bowl which goes around that cylinder you are putting freezing mixture. What is freezing mixture? It is nothing but ice plus salt. Now why would you put ice plus salt? Ice samajh sakte hai, ice kyun hum dalte hai? Kisi bhi cheez ko thanda karne ke liye, right? To yahan pe salt ki kya zarurat hai? What is the function of salt over here? So the reason they put salt along with ice over here is whenever you put mixture of ice plus salt किसी भी चीज को ठंडा करने के लिए, इट विल कूल इट डाउन फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. ओके, सिर्फ अगर आइस रखोगे वर्सेस आइस प्लस सॉल्ट रखोगे तो आइस प्लस सॉल्ट का जो मिक्सचर है वो ज्यादा लंबे समय तक किसी भी चीज को ठंडा रख सकता है. ओके, हेंस वी आर यूजिंग आइस प्लस सॉल्ट, और इसीलिए उस मिक्सचर को फ्रीजिंग मिक्सचर बोलते हैं. ओके, सो यू आर पुटिंग फ्रीजिंग मिक्सचर विच इज नथिंग प्लस नथिंग बट आइस प्लस सॉल्ट इन द सेंट्रल बाउल विच गोज अराउंड दैट सिलेंडर. और उसका काम क्या होने वाला है, यहाँ पे बीच में जो सिलेंडर में पानी रखा है रूम टेम्परेचर में उसको कूल करना उसका फंक्शन होने वाला है. ओके, नेक्स्ट यू कैन सी टू थर्मोमीटर, यहाँ पे नीचे एक थर्मोमीटर है, ऊपर एक थर्मोमीटर है. ओके, सो वी आर कॉलिंग दिस थर्मोमीटर T1, वी आर कॉलिंग दिस थर्मोमीटर T2. नेक्स्ट एंड द लास्ट कॉम्पोनेंट, यहाँ से एक आउटलेट है, तो यहाँ पे जो फ्रीजिंग मिक्सचर रखा है एज टाइम पासिस वो जो आइस है वो मेल्ट होने वाला है. यू डोंट वॉन्ट वॉटर टू अक्यूमुलेट हियर, इसलिए तुमने यहाँ से एक आउटलेट दे दिया जहां से जो कुछ भी आइस मेल्ट हो रहा है पानी बन रहा है that can be collected in a separate container. Okay, so this is the Hope's apparatus, and using this we are going to draw this graph. Okay, so on this graph on the x axis you can see time and y axis you can see temperature. So this is very similar to another experiment we did to find out or to study latent heat. Kya kiya tha, humne ek beaker liya tha, beaker mein we had put some ice, we had put a thermometer in that ice, and we started burning that beaker, right? And वी सॉ दैट, सो उसका कैसा ग्राफ दिख रहा था, ए टू बी यहाँ पे जहाँ पे आइस वाटर में कन्वर्ट हो रहा था, देन बी टू सी यहाँ पे जहाँ पे वाटर का टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा था, एंड देन सी टू डी यहाँ पे ऐसा आया था जहाँ पे लिक्विड वाटर वॉज बींग कन्वर्टेड इन टू वाटर वेपर और गैस, राइट? सो वहां पे बस एक ही थर्मोमीटर था, राइट? सो वहां पे प्लॉट करने के लिए बस एक ही लाइन मिला, यहाँ पे ऐसा एक लाइन मिल गया बिकॉज एक ही थर्मोमीटर था, बट यहाँ पे दो थर्मोमीटर होने वाले. ओके, सो यहाँ पे दो लाइन आने वाले, एक थर्मोमीटर T1 का, दूसरा थर्मोमीटर T2 का. वी गेट
two lines. Also, another thing which is different from that previous experiment is, in the previous experiment, we were heating things up. 0 degree से 100 degree जा रहे थे. यहाँ पे हम उल्टा कर रहे हैं. Okay, it is at room temperature. And room temperature से हम उसका temperature कम कर रहे हैं. Okay, so these are the two things which are different as if you compare it to the previous experiment. दो thermometers हैं. वहाँ पे सिर्फ एक था. यहाँ पे हम cool down कर रहे चीजों को. वहाँ पे हम heat कर रहे थे. Okay, so those are the two differences. So let's start plotting now. So plot करने के लिए first point क्या होगा? ये room temperature पे, right? Assume that the room temperature is 12 degree Celsius. Generally Mumbai में room temperature will be around 25 to 30 degree Celsius, right? But let us assume कि हम किसी ठंडे इलाके में हैं जहाँ पे temperature है 12 degree. Okay? So ये जो पानी का temperature होगा वो 12 degree होगा. So, thermometer T2 as well as thermometer T1, both of them are going to record the same temperature, right? That is going to be temperature T1 यहाँ पे. सॉरी यहाँ पे ब्लू में T2 है एंड देन रेड में टेम्परेचर T1. ओके, सो दोनों 12 डिग्री सेल्सियस पे आ गए. एंड एट दिस पॉइंट वी आर स्टार्टिंग आवर क्लॉक. हम अपना क्लॉक शुरू कर रहे हैं. इन द प्रीवियस एक्सपेरिमेंट एवरी 1 मिनट वी वर नोटिंग डाउन द टेम्परेचर. राइट हियर इन द टेक्स्ट बुक दे हैव गिवन यू टू नोट एवरी 30 सेकेंड्स. एवरी 30 सेकेंड्स यू गोइंग टू नोट डाउन टेम्परेचर एंड यू टू प्लॉट पॉइंट्स. ओके, cool. So far so clear. So first point हमने दोनों thermometers के लिए plot कर दिया. Now next thing what is going to happen is यहाँ पे center में freezing mixture है, right? Center में freezing mixture है, तो center में जो पानी है उसका temperature कम होना शुरू हो जाएगा. Now what generally happens when you cool things down? उनका उसके volume को क्या होता है, उसके density को क्या होता है? So the way I remember this is whenever temperature increases, volume will also increase. Okay, whenever temperature increases, volume will also increase. हमने देखा था, right? We had seen this in the application of this chapter. Railway tracks के बीच में हमेशा वो लोग थोड़ा सा gap छोड़ देंगे, right? वो थोड़ा सा gap क्यों छोड़ेंगे? Because summer time में वो expand होने वाले हैं और बीच में gap होना जरूरी है, right? So when a temperature increases, volume is going to increase. And when volume increases, जब भी volume increase होता है, mass कम ज़्यादा हो रहेगा? नहीं, mass तो same रह रहा है. So, जब वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, मास सेम रहेगा, तो डेंसिटी कम हो रही है, राइट? सो डेंसिटी डिक्रीजेस. सो टेम्परेचर इंक्रीजेस, वॉल्यूम इंक्रीजेस, डेंसिटी डिक्रीजेस. ओके, बट यहाँ पे हम हीट कर रहे हैं क्या? टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है यहाँ पे? नो, उल्टा हो रहा है. सो मैंने सिर्फ यही मेमोराइज किया, मैंने सिर्फ इतना ही याद किया, उसका उल्टा कर दूंगा मैं अभी. व्हेन टेम्परेचर डिक्रीजेस, वॉल्यूम विल ऑल्सो डिक्रीज एंड हेंस डेंसिटी विल इंक्रीज. बस उल्टा कर लो, कोई भी एक याद कर लो एंड दूसरा वाला जब भी तुम्हें यूज करना होगा उसका उल्टा कर लो. ओके, सो आई नो यहाँ पे टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है, यहाँ पे बीच में जो वाटर है उसका, सेंटर में जो वाटर रखा है उसका टेम्परेचर डिक्रीज होने वाला है. बिकॉज द टेम्परेचर इज डिक्रीजिंग, वॉल्यूम इज ऑल्सो गोइंग टू स्टार्ट डिक्रीजिंग एंड डेंसिटी विल इंक्रीज. अभी डेंसिटी इंक्रीज हो रहा है तो क्या होता है? सो वेन यू मिक्स वॉटर एंड ऑयल, वॉट हैपन्स? ऑयल ऊपर आ जाता है, वॉटर नीचे चला जाता है. वाई इज दैट? बिकॉज वाटर का डेंसिटी ज्यादा है वो नीचे जा जाता है, ऑयल का डेंसिटी कम है वो ऊपर आ जाता है. व्हेन यू थ्रो अ स्टोन इनसाइड वाटर, स्टोन नीचे चला जाएगा. व्हाई? बिकॉज स्टोन का डेंसिटी ज्यादा है, हेंस इट विल गो डाउन. सो कौन सी चीज नीचे रहेगी ऊपर रहेगी, दैट डिपेंड्स ऑन द डेंसिटी. सो यहाँ पे जो पानी है उस पानी का टेम्परेचर कम हो गया, वॉल्यूम कम हो गया, इसलिए डेंसिटी इंक्रीज हो गया, तो अब ये पानी नीचे आना शुरू हो जाएगा. ओके, हेंस कौन सा पानी पहले ठंडा होगा या फिर कौन सा पानी ज्यादा ठंडा होगा, ज्यादा फास्ट ठंडा होगा? नीचे वाला पानी. ओके, टेम्परेचर, सॉरी थर्मामीटर T1 में जो रीडिंग होगी वो बहुत फास्ट डिक्रीज होगी. क्यों? क्योंकि जो कुछ भी सेंटर में पानी ठंडा हो रहा है वो पानी ठंडा होकर वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, डेंसिटी सॉरी टेम्परेचर डिक्रीज होगी, वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है तो डेंसिटी इंक्रीज हो रहा है और हमेशा नीचे पहले आ जाएगा. सो थर्मामीटर T1 जो रीडिंग्स नोट करेगा बहुत फास्ट डिक्रीज होगा. इसका मतलब यह है कि थर्मामीटर T2 में जो पानी है, पानी का टेम्परेचर नोट कर रहा है, वो ठंडा होगा ही नहीं. द आंसर इज नो, ये पानी मिक्स होने वाला है, राइट? ये पानी मिक्स होने वाला है और इवेंचुअली ये पानी भी ठंडा होने वाला है ऊपर वाला, एंड टेम्परेचर T2 का भी रीडिंग जो है वो कम होने वाला है. बट पहले कौन सा होगा? T1. ये फास्ट डिक्रीज होगा इसका टेम्परेचर, और इसका टेम्परेचर थोड़ा स्लो डिक्रीज होगा. ओके, सो लेट मी स्टार्ट प्लॉटिंग. सो थर्मामीटर T1 का मैं पहले प्लॉट करना शुरू कर देता हूँ. सो इट विल स्टार्ट फ्रॉम 12 डिग्री, दोनों पहले 12 डिग्रीज पे थे, फिर फास्ट इसका टेम्परेचर
डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा. ओके, एंड एट द सेम टाइम टेम्परेचर थर्मामीटर टू टी टू भी उसका टेम्परेचर भी रिड्यूस होने वाला है, कम होने वाला है, बट वो थोड़ा स्लो रिड्यूस होगा. तो ये इसका लाइन जो थोड़ा ऊपर से आएगा, वेल बिकॉज इट स्लोली इसका टेम्परेचर रिड्यूस हो रहा है. ओके, मैंने पॉइंट्स क्यों प्लॉट किए, क्योंकि आफ्टर एवरी 30 सेकेंड्स आई एम नोटिंग डाउन द टेम्परेचर एंड आई एम प्लॉटिंग द ग्राफ ओवर हियर. ओके, सो आफ्टर एवरी 30 सेकेंड्स मुझे एक एक पॉइंट मिलेगा ग्राफ पे. ओके, सो यहां तक क्लियर है. आई एम गोना रिपीट द स्टोरी टिल हियर वन मोर टाइम. सेंटर का पानी पहले ठंडा होगा, क्यों? क्योंकि सेंटर में फ्रीजिंग मिक्सचर है. सेंटर का पानी जब ठंडा हो जाएगा, इट्स टेम्परेचर इज गोइंग टू डिक्रीज. व्हेनेवर इट्स टेम्परेचर डिक्रीजेस, इट्स वॉल्यूम इज ऑल्सो गोइंग टू डिक्रीज. व्हेनेवर वॉल्यूम डिक्रीजेस, डेंसिटी इंक्रीजेस. और जिसका भी डेंसिटी ज्यादा होता है वो हमेशा नीचे आ जाता है. सो ऑल द कोल्ड वाटर विल फर्स्ट कम डाउन ओवर हियर. हेंस थर्मामीटर T1 का जो टेम्परेचर है वो बहुत फास्ट डिक्रीज होगा. नीचे से आ जाए यानी फास्ट डिक्रीज हो रहा है. ओके, एंड ऊपर से आ जाए यानी थोड़ा स्लो डिक्रीज हो रहा है. ओके, सो फार सो क्लियर. ये कब तक होने वाला है? दिस इज गोइंग टू हैपन टिल 4 डिग्री सेल्सियस. ये 4 डिग्री सेल्सियस तक होगा, बट 4 डिग्री सेल्सियस के नीचे कुछ तो अजीब होने वाला है, कुछ तो एबनॉर्मल होने वाला है. वाई? बिकॉज वी स्टडी एनॉर्मलस बिहेवियर ऑफ वॉटर. सो ये नॉर्मल रूल्स है. ओके, दीज आर नॉर्मल रूल्स. Normal rules, but 0 degree Celsius से 0 degree Celsius से 4 degree Celsius के बीच में पानी में normal rules apply होते हैं क्या? The answer is no. उसमें abnormal rules apply होते हैं, anomalous rules apply होते हैं. So anomalous rule मुझे लिखने दो. Anomalous rule में क्या होगा? Temperature जब decrease हो रहा है, okay? Temperature जब decrease हो रहा है तो वॉल्यूम क्या होना चाहिए? डिक्रीज होना चाहिए, बट यहाँ पे उल्टा हो जाएगा, वॉल्यूम इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा. वॉल्यूम अगर इंक्रीज होगा तो डेंसिटी को क्या होगा? डेंसिटी विल अगेन डिक्रीज. ओके, सो यहाँ पे अभी एनोमलस रूल अप्लाई होना शुरू हो जाएगा. लेट मी राइट दिस डाउन. एनोमलस रूल, ये नॉर्मल रूल्स है, बट वॉटर के केस में थोड़ा अजीब रूल यूज होता है, एबनॉर्मल रूल यूज होता है 0 degree and 4 degree Celsius के बीच में. तो अभी यहां पे क्या शुरू होना शुरू हो जाएगा? 4 degree से नीचे जैसे ही पानी चला जाएगा. ओके, नाउ व्हेन द टेम्परेचर डिक्रीज, वॉल्यूम इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा. वॉल्यूम इंक्रीज हुआ तो डेंसिटी कम हो जाएगा. डेंसिटी कम हो रहा है तो ऊपर रहेगा, राइट? ऑयल एंड वाटर, ऑयल ऊपर रहता है क्योंकि उसका डेंसिटी कम है. सो अभी वाटर का डेंसिटी कम हो रहा है, जैसे टेम्परेचर कम हो रहा है, डेंसिटी कम हो रहा है, तो अभी ऊपर जाना शुरू हो जाएगा, एग्जैक्टली ऑपोजिट. ओके, सो अभी टेम्परेचर T2 फास्ट डिक्रीज होगा, टेम्परेचर T1 स्लो डिक्रीज होगा. ओके, और थर्मामीटर T2 में जो टेम्परेचर रिकॉर्ड होगा वो फास्ट कम होने वाला है, थर्मामीटर T1 में जो टेम्परेचर रिकॉर्ड होगा वो थोड़ा स्लो रिकॉर्ड होगा. ओके, तो यहाँ पे उल्टा हो जाएगा. सो ये अभी और फास्ट डिक्रीज हो जाएगा, ब्लू वाला, विच इज T2, कि सारा पानी ऊपर जा रहा है, डेंसिटी कम हो रहा है, एंड ये वाला जो है टेम्परेचर T1, थर्मामीटर T1, ये थोड़ा स्लो डिक्रीज, दोनों डिक्रीज होने वाले. ओके, दोनों 0 degree Celsius पे आने वाले हैं, बट कौन सा फास्ट हो रहा है, कौन सा स्लो हो रहा है, ये तुम्हें कैसे पता चले? कौन सा लाइन ऊपर है, कौन सा लाइन नीचे है? ऊपर जो है वो स्लो हो रहा है, नीचे जो है वो फास्ट हो रहा है. ओके, तो यहां पे इस पॉइंट पे उल्टा हो जाता है. ओके, सो दैट इज योर होप्स अपैरेटस. और इससे क्या पता चलता है कि 4 degree Celsius से लेके 0 degree Celsius में कुछ तो गड़बड़ हो रही है, कुछ तो अलग हो रहा है, और इसको हम नाम दे देते हैं एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर, क्योंकि वो एनोमलस रूल यूज कर रहा है. ये नॉर्मल रूल को वो फॉलो नहीं कर रहा है, वो एक अलग रूल को फॉलो कर रहा है, उल्टे रूल को फॉलो कर रहा है, इसलिए उसको एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर बोलते हैं. एनोमलस यानी नॉट नॉर्मल. ओके, सो दैट वॉज योर होप्स अपैरेटस. आई एम गोइंग टू क्विकली रिवाइज द एंटायर थिंग. अगर तुमने अभी तक कोई भी चीज तुम्हारी छूट गई थी या फिर तुम्हें नहीं समझा था, दिस इज अ चांस टू अंडरस्टैंड इट वंस मोर. ओके, नाउ कंप्लीट फोकस आई नीड एंड देन रिवाइजिंग द एंटायर प्रोसीजर. ओके, सो दिस इज आवर होप्स अपैरेटस. बीच में एक सिलेंडर है, उसमें पानी है एट रूम टेम्परेचर. ओके, एट द मिडल यू हैव फ्रीजिंग मिक्सचर विच इज नथिंग बट आइस प्लस सॉल्ट. यू हैव टू थर्मोमीटर्स, थर्मोमीटर T1 एट द बॉटम, थर्मोमीटर T2 एट द टॉप. ओके, एंड यूजिंग दिस अपैरेटस यू हैव टू फिल दिस ग्राफ. ओके, so at the beginning both these thermometers will show the same reading. Why? Because dono room temperature pe hai,
यहाँ का पानी भी रूम टेम्परेचर पे, यहाँ का पानी भी रूम टेम्परेचर पे, तो दोनों सेम रीडिंग दिखाएंगे. लेट्स अज्यूम कि वो रूम टेम्परेचर 12 डिग्री सेल्सियस था. ओके, मेनी ऑफ आवर फ्रेंड्स आर इन बैक इन विलेज जहाँ पे 12 डिग्री से भी कम रूम सराउंडिंग का टेम्परेचर रूम टेम्परेचर है. ओके, सो अज्यूम कि जो सराउंडिंग का टेम्परेचर है दैट इज 12 डिग्री सेल्सियस. ओके, सो दोनों का रीडिंग सेम होगा, T1 T2 दोनों यहाँ पे सेम रीडिंग दिखाएगा. और यहाँ पे अब हम अपना क्लॉक शुरू करेंगे, एंड वंस वी स्टार्ट आवर क्लॉक एवरी 30 सेकेंड्स वी गोइंग टू रिकॉर्ड द टेम्परेचर. सो नाउ व्हाट इज गोइंग टू स्टार्ट हैपनिंग, यहाँ पे बीच में सेंटर में जो पानी है रूम टेम्परेचर पे वो ठंडा होना शुरू हो जाएगा. इट विल स्टार्ट कूलिंग डाउन फर्स्ट. व्हेनेवर टेम्परेचर डिक्रीजेस द वॉल्यूम ऑल्सो डिक्रीजेस एंड डेंसिटी इंक्रीजेस. जैसे ही डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगा वैसे ही वो नीचे आना शुरू हो जाएगा. जो कुछ भी ज्यादा डेंस होता है इट विल स्टार्ट कमिंग डाउन. ओके, इट विल स्टार्ट कमिंग डाउन बिकॉज ऑल कोल्ड वाटर इज फर्स्ट कमिंग डाउन. कौन सा थर्मोमीटर का टेम्परेचर जल्दी कम हो जाएगा? थर्मोमीटर T1, क्योंकि सारा का सारा जो ठंडा पानी है उसका डेंसिटी इंक्रीज हो रहा है तो पहले नीचे आता है. सो क्योंकि वो पहले नीचे आता है थर्मोमीटर T1 जो टेम्परेचर नोट करेगा वो जल्दी कम होने वाला है. ओके, इसलिए थर्मोमीटर T1 का जो डॉट्स है वो नीचे से आ रहा है, बहुत फास्ट कम हो रहा है. ओके, वेदर्स थर्मोमीटर T2 का जो टेम्परेचर है वो भी कम होने वाला है बिकॉज द सेम वाटर राइट, तो वो भी ठंडा होने वाला है बट वो थोड़ा स्लो ठंडा होगा. इसलिए वो स्लोली ऊपर से ऐसा ठंडा हो रहा है. ये कब तक होने वाला है? 4 डिग्री सेल्सियस तक, क्योंकि 4 डिग्री सेल्सियस तक नॉर्मल रूल्स अप्लाई करते हैं. आफ्टर 4 डिग्री सेल्सियस उसको तुम और कूल डाउन करोगे देन नॉर्मल रूल्स डू नॉट अप्लाई, एनॉर्मलस रूल्स अप्लाई, एबनॉर्मल रूल्स अप्लाई. तो यहाँ पे क्या होगा, वॉल्यूम यहाँ पे नॉर्मली डिक्रीज होता है तो डिक्रीज होने के बजाय इंक्रीज हो जाएगा. डेंसिटी इंक्रीज होता है टेम्परेचर डिक्रीज होने पे, बट यहाँ पे डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगा. सो 4 डिग्रीज के बाद यहाँ पे जो पानी ठंडा हो रहा है 4 डिग्रीज से भी कम हो रहा है उसका डेंसिटी डिक्रीज होने वाला है. डिक्रीज होगा तो ऊपर चला जाएगा, जिसका भी कम डेंसिटी होता है वो हमेशा ऊपर चला जाता है. सो स्टार्ट गोइंग अप फर्स्ट. अभी 4 डिग्री के नीचे जितना भी पानी पहले ठंडा हो रहा है वो पहले ऊपर जा रहा है. सो कौन सा थर्मामीटर का टेम्परेचर जल्दी कम होने वाला है? थर्मामीटर T2 का. तो ये देखो एकदम फास्ट ठंडा हो गया. सो 40 मिनट्स में वो ठंडा हो चुका है. वेरस द रेड लाइन थर्मोमीटर T2 का जो टेम्परेचर है वो थोड़ा स्लोली ठंडा हो गया. तो इसको 50 मिनट्स लगे, इसको 40 मिनट्स लगे ठंडा होने के लिए, 0 डिग्री बनने के लिए इसको 50 मिनट्स लगे 0 डिग्री. तो कौन सा फास्ट हुआ? ये जो ब्लू कलर वाला है वो ज्यादा फास्ट हुआ राइट, और ये जो रेड कलर वाला है उसको ज्यादा टाइम लग गया. सो ये जो चेंज इन स्पीड है डिक्रीज इन टेम्परेचर का, ये कहाँ पे चेंज हो रहा है? यहाँ पे इस पॉइंट पे, विच इज योर 4 डिग्री सेल्सियस. इसका मतलब क्या है? 0 डिग्री सेल्सियस और 4 डिग्री सेल्सियस के बीच में जो वाटर का बिहेवियर है वो थोड़ा अजीब है. इट इज नॉट नॉर्मल, इट इज एबनॉर्मल, और वी कॉल इट एज एनॉर्मलस बिहेवियर ऑफ वाटर. ओके, सो दैट इज योर होप्स अपैरेटस. यू शुड बी एबल टू ड्रॉ दिस डायग्राम बाय योरसेल्फ एंड यू शुड बी एबल टू ड्रॉ दिस ग्राफ यूजिंग दिस डायग्राम एंड यू शुड बी एबल टू एक्सप्लेन बोथ द वर्किंग द प्रिंसिपल एंड दिस ग्राफ यूजिंग होप्स अपैरेटस. ओके, okay, so now we have understood anomalous behavior of water using Hopes apparatus, right? Hopes apparatus ke experiment se hume kya pata chala? It was a proof ki yes, 0 se 4 degree Celsius ke beech mein water normally behave nahi karta, thoda alag behave karta hai. To jahan pe wo do graphs touch hote hai, wahan se leke 0 degree tak we know ki normal behavior nahi hai, thoda alag behavior hai. Okay? Now we are done understanding anomalous behavior also using Hopes apparatus. Exam mein wo log pooch sakte hain, explain Hopes apparatus working. Ya fir they can give you a diagram of Hopes apparatus and they can ask you 3-4 questions based on Hopes apparatus. Okay, so make sure you're understanding it very well. Usko bhi again tumhe story ki tarah samajhna hai. Okay, so we're done with Hopes apparatus as well. Now let us move on to questions based on anomalous behavior of water. So yahan pe ek question hai, यूज योर ब्रेन पावर टाइप का, एंड यहाँ पे एंड ऑफ चैप्टर क्वेश्चन भी है. दोनों सेम टाइप के क्वेश्चन है, और अदर दोनों क्वेश्चन के आंसर सेम है. दो अलग अलग क्वेश्चन है बट आंसर सेम रहेगा. ओके, सो यूज योर ब्रेन पावर में कौन सा क्वेश्चन पूछा था? एक्सप्लेन द फॉलोइंग स्टेटमेंट विद द हेल्प ऑफ एनॉमलस बिहेवियर ऑफ वॉटर. और स्टेटमेंट क्या है? फर्स्ट स्टेटमेंट इज इन रीजन विद कोल्ड क्लाइमेट द एक्वेटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स कैन सर्वाइव इवन विद द एटमोस्फेरिक टेम्परेचर गोज बिलो 0 डिग्री सेल्सियस. जहाँ पे बहुत ठंडा क्लाइमेट होता है वहां पे 0 डिग्री सेल्सियस के नीचे भी चला गया अगर टेम्परेचर, फिर भी एक्वेटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स, एक्वेटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स मींस एक्वेटिक, एक्वा, एक्वा मतलब वाटर. सो पानी में जो प्लांट्स और एनिमल्स रहते हैं वो लोग सर्वाइव करते हैं अगर 0 डिग्री सेल्सियस से भी कम हुआ टेम्परेचर. तो आई मीन व्हाट इज सो स्पेशल अबाउट
aquatic plants and animals, right? The thing which is special about aquatic plants and animals below 0 degree Celsius is 0 degree Celsius क्या है? Freezing point है, right? तो 0 degree Celsius से अगर कम हो गया temperature, तो पूरा का पूरा जो पानी है वो फ्रीज हो जाएगा, वो आइस में कन्वर्ट हो जाएगा. और अगर आइस में कन्वर्ट हो गया तो उसके अंदर जितने भी प्लांट्स एंड एनिमल्स है वो लोग दे जस्ट डाई, राइट? तो इसलिए वो सिग्निफिकेंट है कि वो लोग कैसे सर्वाइव करते हैं. वैसे हम जो -5 -10 degree Celsius है फिर भी वो लोग कैसे जिंदा रहते हैं. ओके, दैट्स योर यूज योर ब्रेन पावर टाइप ऑफ क्वेश्चन. एंड द सेम क्वेश्चन इन अ डिफरेंट लैंग्वेज दे हैव आस्क्ड एज एंड ऑफ चैप्टर क्वेश्चन. ओके, सो इन द एक्सप्लेन द फॉलोइंग टाइप ऑफ क्वेश्चंस, द फर्स्ट क्वेश्चन इज, what is the role of anomalous behavior of water in preserving aquatic life in regions of cold climate? Anomalous behavior of water ka kya role hai aquatic life ko preserve karna, unko zinda rakhna cold climate mein? Okay, so both of them are asking the same question, your answer will remain the same. Okay, and they have also given a diagram. So this is how the diagram looks like ki agar samjho temperature aaj baju ka temperature 0 degree se kam ho gaya fir bhi अंदर के जो प्लांट्स एंड एनिमल्स हो जिंदा कैसे रहते हैं. एंड ऊपर एक जो है आइस का लेयर होता है जनरली. ओके, सो लेट अस सी द आंसर नाउ. एंड इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल एप्लीकेशन ऑफ एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर. आई मीन द फर्स्ट टाइम यू रीड अबाउट और लर्न अबाउट एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर, यू थिंक कि अच्छा वाटर जो है बहुत अजीब बिहेव करता है 0 और 4 degree Celsius के बीच में, तो उससे क्या फर्क पड़ता है, राइट? इसको यूज करके क्या कर लेंगे हम लोग, और इसको नेचर में उसका सिग्निफिकेंस क्या है. सो दिस इज अ वेरी ब्यूटीफुल एप्लीकेशन ऑफ एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर. ओके, सो लेट अस सी द आंसर. सो फर्स्ट पॉइंट, इन कोल्ड क्लाइमेट टेम्परेचर ऑफ वाटर इन पॉन्ड्स एंड लेक्स स्टार्ट्स फॉलिंग. जब कोई ठंडे क्लाइमेट वाले एरिया में जाओगे तब टेम्परेचर ऑफ वाटर, पानी का जो टेम्परेचर है पॉन्ड्स लेक्स में, वो कम होते जाएगा, राइट? ऑन गेटिंग कोल्डर वाटर कॉन्ट्रैक्ट्स. ओके, जैसे ही पानी को हम ठंडा करेंगे पानी का वॉल्यूम कम हो जाएगा. ओके, दैट्स द जनरल प्रिंसिपल, राइट? कोई भी चीज को तुम गर्म करो तो उसका वॉल्यूम इंक्रीज होगा, कोई भी चीज को तुम ठंडा करो तो उसका वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगा. सो जैसे ही पानी ठंडा होते जाएगा वाटर विल कॉन्ट्रैक्ट, इट्स वॉल्यूम विल डिक्रीज. एज अ रिजल्ट डेंसिटी ऑफ वाटर इंक्रीजेस. वाटर अगर कॉन्ट्रैक्ट हो गया तो उसका डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगा. डेंसिटी इंक्रीज हो गया तो नीचे चला आएगा, राइट? जिसका भी डेंसिटी ज्यादा होता है वो नीचे आ जाता है. सो इट विल कम डाउन. टू रिप्लेस इट वार्मर वाटर फ्रॉम बिलो राइजेस अप. अगर समझो ठंडा पानी नीचे आ गया तो जो गर्म पानी है वो ऊपर आ जाएगा, isn't it? जैसी टेम्परेचर ऑफ वाटर इट विल स्टार्ट रिड्यूसिंग, वाटर का जो वॉल्यूम है वो कम हो जाएगा. वाटर का वॉल्यूम अगर कम हो गया तो उसका डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगा. जैसी डेंसिटी इंक्रीज होगी वो नीचे आ जाएगा, तो ठंडा पानी पहले नीचे आ जाएगा. पर ठंडा पानी नीचे आ गया तो जो गर्म पानी है वार्मर पानी है वो ऊपर आ जाएगा क्योंकि ठंडा पानी नीचे चला गया. दिस प्रोसेस कंटिन्यूज टिल द टेम्परेचर ऑफ वाटर एट द बॉटम ऑफ द पॉन्ड बिकम्स 4 degree Celsius. ये कब तक होगा? जब तक वो जो नीचे वाला पानी है, ओके, पॉन्ड का, लेक का, तालाब का नीचे वाला जो पानी है उसका टेम्परेचर 4 degree तक कम हो गया तब तक ये प्रोसेस चलेगा. पानी ठंडा होगा नीचे आएगा, पानी ठंडा होगा नीचे आएगा, पानी ठंडा होगा नीचे आएगा. कब तक होगा? जब तक नीचे वाला जो पानी है उसका 4 degree Celsius टेम्परेचर नहीं हो जाता. ओके, पर 4 degree Celsius पे कुछ तो अलग होने वाला है. क्या अलग होने वाला है? वाटर ड्यू टू एनोमलस बिहेवियर पोजेसेस मैक्सिमम डेंसिटी एट 4 degree Celsius. क्योंकि एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर की वजह से वाटर का मैक्सिमम डेंसिटी किस पे होता है? 4 degree Celsius पे होता है. तो ये मैक्सिमम डेंसिटी आ गया तो जो नीचे वाला पानी वो नीचे ही रहेगा, वापस ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि उससे ज्यादा डेंसिटी वाला पानी भी बन ही नहीं सकता. 4 degree Celsius पे मैक्सिमम डेंसिटी होती है. 4 degree Celsius वाला जो पानी वो हमेशा नीचे रहेगा, अभी वापस ऊपर नहीं जाएगा. इफ द टेम्परेचर लोअर्स फर्दर आइस इज फॉर्म्ड एट द सर्फेस ऑफ द पॉन्ड विथ वॉटर बिलो इट. अगर समझो और कम हो गया टेम्परेचर, पानी का टेम्परेचर और कम हो गया तो ऊपर वाला जो लेयर होता है वॉटर का उसपे आइस फॉर्म हो जाएगा. ओके, ऊपर वाला लेयर बर्फ में बदल जाएगा बट नीचे पानी का पानी रहेगा. ओके, और एक बार ऊपर का लेयर आइस बन गया तो क्या होने वाला है? आइस बीइंग पुअर कंडक्टर ऑफ हीट. ओके, आइस हीट को अच्छे से कंडक्ट नहीं कर पाता, हीट को अच्छे से स्प्रेड नहीं कर पाता, तो ऐसा एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह हो गया कि यहां से हीट आ रहा है तो हीट नीचे जा नहीं पाएगा, राइट? सो आइस हीट का अच्छा कंडक्टर नहीं है. एंड सिमिलरली नीचे जो हीट है उसको बाहर नहीं फेंकेगा, बाहर का हीट अंदर नहीं आएगा, अंदर का हीट बाहर नहीं जाएगा. सो आइस बीइंग पुअर कंडक्टर ऑफ हीट ब्लॉक्स फर्दर हीट एक्सचेंज बिटवीन एटमोस्फियर एंड वाटर इन द पॉन्ड. क्योंकि आइस अच्छे से हीट को कंडक्ट नहीं कर पाता
कोई हीट एक्सचेंज नहीं होगा एटमोस्फियर और वाटर के बीच में. दिस मेंटेन्स द टेम्परेचर ऑफ वाटर बिलो द सर्फेस ऑफ पॉन्ड्स और लेक्स एट 4°C. इससे क्या होने वाला है, क्योंकि अभी हीट एक्सचेंज नहीं होने वाला है एटमोस्फियर और वाटर के बीच में, तो आइस के नीचे जो पानी है वो 4°C पे ही रहेगा, वो कम ज्यादा नहीं होगा अभी. ओके, अनेबलिंग सर्वाइवल ऑफ एक्वेटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स. इसके वजह से उस पानी में जो प्लांट्स एंड एनिमल्स है वो लोग सर्वाइव कर सकते, दे कैन लिव नॉर्मली. ओके, अगर वाटर का एनोमलस बिहेवियर नहीं होता तो पूरा का पूरा पॉन्ड जो है वो आइस में कन्वर्ट हो जाता एंड अंदर जितने भी प्लांट्स एंड एनिमल्स है दे वुड हैव डाइड. बट बिकॉज ऑफ एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर सिर्फ ऊपर वाला लेयर आइस बन जाता है और फिर नीचे हीट ट्रांसफर नहीं हो पाता वाटर एंड एटमोसफेयर के बीच में, इसलिए नीचे पानी बना रहता है. टेम्परेचर -5, -10° भी हो गया फिर भी नीचे वाला लेयर वाटर ही रहेगा, ऊपर वाला लेयर आइस रहेगा और नीचे प्लांट्स एंड एनिमल्स नॉर्मली दे कैन लिव देयर लाइव्स. सो दैट्स एन एप्लीकेशन ऑफ एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर एंड आई थिंक इट्स एन अमेजिंग एप्लीकेशन, राइट? जस्ट द वे नेचर वर्क्स समटाइम्स कैन बी वेरी फैसिनेटिंग. सो इट्स अ ब्यूटिफुल एप्लीकेशन ऑफ एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर. ओके okay, before that, this has also applications in astrophysics and astronomy. Okay, so there are certain moons of, say, for example, Jupiter, etc., which are covered with ice. Okay, and scientists ko lagta hai ki, achha, wo bahar se ice hoga, andar se pani ho sakta hai. Kyun? Kyunki Jupiter wagera ka gravitational force itna strong hota hai ki usko aisa squeeze karte rehta hai wo. Aur squeeze karne ki wajah se andar heat produce hoga, aur andar ka andar hi heat rahega, wo bahar nahi aayega. So bahar ka layer ice, मून का और अंदर पानी हो सकता है और उस पानी में अलग अलग टाइप के लिविंग ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं. सो इट इज ऑल्सो यूज इन एस्ट्रोफिजिक्स एंड एस्ट्रोनॉमी, एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर. ओके, वाटर इज सच एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ फाइंडिंग लाइफ आउटसाइड अर्थ, राइट? सो एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल व्हेन यू फाइंड ट्राइंग टू फाइंड लाइफ आउटसाइड अर्थ. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, Explain the following statements with the help of anomalous behavior of water. Abhi second statement. In cold regions, in winter, the pipes for water supply break and even rocks crack. Thande regions mein pani transport karne wale jo pipes hote hai and jo patthar hote hai unme crack aa jata. Aisa kyu hota? Okay? Pipes toot jate hai aur patthar mein cracks aa jate hai. Aisa kyu hota? In cold regions in winter season. Okay, and again you have to explain this statement using anomalous behavior of water. Let us see the answer. Very simple answer. Okay, so in cold region, as temperature reaches below 4°C, water instead of contracting starts expanding. Okay, so samjho normal temperature pani ka hai 20°C. Ye 20° se kam ho raha hai temperature, to water jo uska volume kam hote rahega, to problem nahi hai, right? Temperature kam ho raha hai, volume kam ho raha hai. बट 4° के नीचे आ गया समझो टेम्परेचर, तो अभी कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, अभी एक्सपैंड होगा, बट पाइप का साइज तो सेम रहेगा, राइट? पाइप का साइज सेम है बट ये जो वाटर है वो कॉन्ट्रैक्ट होने के बजाय अभी एक्सपैंड हो रहा है. ओके, और ऐसा क्यों हो रहा है? बिकॉज ऑफ एनोमलस बिहेवियर. एज टेम्परेचर डिक्रीजेस फ्रॉम 4°C टू 0°C, वॉल्यूम ऑफ वाटर इंक्रीजेस कंटिन्यूसली. सो 4° से 0°C में जब पानी का टेम्परेचर कम हो रहा है, वॉल्यूम ऑफ वाटर बढ़ते जाएगा, इंक्रीज होते जाएगा कंटिन्यूसली. एट द सेम टाइम मेटल पाइप्स कैरिंग वाटर एंड रॉक्स विद ओपनिंग्स फिल्ड विद वाटर अंडरगो कॉन्ट्रैक्शन. बट मेटल पाइप्स और रॉक्स को एनोमलस बिहेवियर नहीं होता है, राइट? मेटल पाइप्स और रॉक्स जनरली जैसे टेम्परेचर कम होगा वो कॉन्ट्रैक्ट होते जाएंगे. सो जो मेटल का पाइप है वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है और उसके अंदर का जो पानी है वो एक्सपैंड हो रहा है. सो अभी दिखेगा क्या प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पे. जैसे 4° से 0°C में टेम्परेचर कम हो रहा है, मेटल का पाइप है वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, उसके अंदर जो पानी है वो एक्सपैंड हो रहा है. सिमिलरली रॉक्स विथ ओपनिंग्स यानी ऐसा कोई पत्थर होगा जिसमें छोटे छोटे खड्डे हैं, छोटे छोटे होल्स है और उसमें पानी भरा है, तो रॉक्स भी उसका एनोमलस बिहेवियर नहीं होता. तो रॉक्स जैसे टेम्परेचर कम हो रहा है वो कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है और उसके अंदर का पानी एक्सपैंड होने वाला. सो इसके वजह से क्या होने वाला है, एज अ रिजल्ट पाइप्स एंड रॉक्स एक्सपीरियंस फोर्स अप्लाइड बाय वाटर एंड ब्रेक. इसके वजह से पाइप भी फूट सकता है एंड रॉक्स में भी क्रैक्स आ सकते हैं या फिर वो टूट सकता है. ओके, इट इज बिकॉज एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर. सो दैट्स योर आंसर टू द सेकंड क्वेश्चन ऑफ यूज योर ब्रेन पावर. ओके, सो दैट इज इट. जस्ट चेक whether you have accomplished today's लर्निंग ऑब्जेक्टिव or not. विल यू बी एबल टू एक्सप्लेन द एनोमलस बिहेवियर ऑफ वाटर यूजिंग होप्स अपैरेटस?
Can you draw the diagram? Can you draw the graph by yourself? Can you explain how to draw the graph? Can you explain the interpretation of the graph? Graph se kya pata chalta hai? If you can explain all that, then you have achieved today's first learning objective. And agar tumhe sare question answers yaad ho chuke hain jo humne aaj discuss kiya, then you have achieved the second objective, learning objective for today. Okay, so just check whether you accomplished the learning objectives for today or not. Okay, so that is it for this learning session. I hope you understood everything, and we'll see each other in the next one. Till then, bye and peace.